जिस किसी पेशेंट को बार बार छींकें आती है, छींकों के साथ में सिर दर्द रहता है, आंखों से पानी आता है, आंखों में जलन होती है, कहीं बाइक पर जा रहे होते हैं तो हल्का हल्का सिर दर्द होता रहता है, आप इन सभी समस्याओं से परेशान हैं या बहुत टाइम से इसका इलाज करा लेते हैं, 10-15 दिन में वापस से छींकें आती है, आप दवाई ले लेते हैं, ठीक हो जाता है, वापस 15 दिन बाद वही प्रॉब्लम रिपीट होती है, सिर दर्द होता है, लगातार छींकें आती है, या फिर सुबह जब उठते हैं तो उस समय आपको बार बार 8-10 छींकें लगातार आती है, धूल से एलर्जी है, तो इस एलर्जी के समाधान के लिए आप परामर्श के लिए एक बार विनायक क्लिनिक पर आकर मिलें।